काही दिवसांपूर्वी देशाचे गृहमंत्री अमित शहा यांनी ज्येष्ठ नेते शरद पवार हे देशातील भ्रष्टाचार्यांचे सरगर आहेत अशी टीका पुण्यामध्ये केली होती या टीकेला आता शरद पवारांनी उत्तर दिलं आहे त्याचबरोबर त्यांनी पंतप्रधान नरेंद्र मोदी यांच्या शरद पवारांचे बोट पकडून राजकारणात आलो या वक्तव्याचाही खरपूस असा समाचार घेतलेला आहे हे भ्रांती फेला कर चुनाव जीतना चाहते भ्रष्टाचार की बात भ्रष्टाचार का सबसे बडा सरगणा भारत की राजनीति में है तो शरद पवार है इसमें मेरे मन में कोई कंफ्यूजन नहीं आप क्या आरोप कर रहे हो आज हम देखते हैं हाँ से कई लोग जिनके हाथ में देश की हुकूमत है सोच में बदलाव नहीं आया तो चार दिन फ़ैले आठ दिन फ़ैले अमित शाह होम मिनिस्टर उन्होंने मेरे ऊपर अच्छा किया मेरे बारे में कुछ बातें कही गई उन्होंने कहा कि देश के जितने भ्रष्टाचार है उनके सूबेदार शरत है अजीब बात है जो आज भी आज देश का होम मिनिस्टर है होम मिनिस्टर ऐसा आदमी है कि जब गुजरात में थे वहाँ कानून का गलत इस्तेमाल किया इसके लिए सुफीम कोर्ट ने उनको गुजरात से तरीफ़ार किया था जो आदमी जिसे सुफीम कोर्ट ने तजुखार किया था वो आज देश की रक्षा करने की या देश के होम की जिम्मेदारी लेकर आज भी गए अब इसलिए हम कहाँ जा रहे ये सोचने का ये आता यापुढे मी माझे बोट कोणाला पकडू देणार नाही कारण जो तो उठतो आणि माझे बोट पकडून आपण राजकारणात आलो असे म्हणतो असा मिश्किल टोला त्यांनी यावेळी पंतप्रधान नरेंद्र मोदी यांना लगावला आहे एक ही वर्ष जैसे जैसे चोफे जी को कहना चाहता हूँ चोफे जी ने यह कहा कि हम की उंगली पकड़ कर आए ये से बिल्कुल मानता नहीं हूँ क्योंकि एक दिन नरेंद्र मोदी ने एक स्वीच में ऐसा कहा था कि शरद पार्ट की उम्मीद पकड़कर मैं राजनीति में आया इसलिए तब से मेरा उम्मीद मेरे उम्मीद पर मेरा पूरा उनी, भरोसा है मैं किसी के हाथ से उम्मीद नहीं दूँगा, बाकी बाबासाहेब आंबेडकर यांनी दिलेलं देशाचं संविधान यांना बदलायचं होतं म्हणून यांनी चारसारचा नारा दिला होता मात्र जनतेने त्यांचा हा डाव हाणून पाडला असा घणाघात शरद पवार यांनी आपल्या भाषणात यावेळी केला आहे कई ऐसी बातें रखते थे कि देश के हितों की रक्षा इसमें होती नहीं थी कई उनके साथियों ने कई जगह पर हेराम का उनका साथी था फादर उनका है उन्होंने बंगलोर में कहा कि हमें चार सौ फास्ट सीट चाहिए क्योंकि हमें परिवर्तन फ़ियोत, करना है संविधान में इस संविधान में बदलाव करना हो तो नरेंद्र मोदी जी के हाथ में सात से ज़्यादा सीट की आवश्यकता है ये बात उन्होंने कही थी उनके कई साथियों ने ऐसी की थी और ये बात सीधे सामने की तैयारी थी कि देश के संविधान जब बाबा साहब अम्बेडकर ने दी इस देश के हर आदमी का अधिकार इसमें था इसमें परिवर्तन करना चाहते थे और इसीलिए उनको चार सौ थी ये स्थिति देश के लिए फायदेमंद नहीं थी और मुझे खुशी है कि इस देश की जनता ने यह संविधान के बदलाव लाने की बात की जिन लोगों ने उनको सहमत किया है